आज देश के आंगनवाड़ी वर्कर मोदी सरकार से सवाल कर रहे हैं कि हम 4,500 रुपये महाना में कैसे जिंदगी गुजारेंगे, और साथ ही साथ हमको कहा जाता है कि हम फ्रंट लाइन वर्कर बनकर रहें। देश की माएं वो आपसे सवाल कर रही है मोदी सरकार से कि उज्ज्वला योजना के सिलेंडर जो 2015 में कीमतें थी वो डबल हो गई, आज वो कीमतों को सिलेंडर को रिफिल नहीं करा सक रही है। नमस्कार, मैं अमन त्रिवेदी आप सभी का ICDS न्यूज में स्वागत करता हूं। संसद में एक बार फिर आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के मानदेय में वृद्धि को लेकर जोरदार वहां पर आवाज उठाई गई। आपको दिखाएंगे कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के विषय में वहां पर कौन सी बात रखी गई। साथ ही आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के साथ ही देश में जो उज्ज्वला योजना चालू की गई थी उसमें जो हमारी माताएं बहनों को जो सिलेंडर दिए गए थे, आज सिलेंडर की कीमत क्या है, इस पर भी चर्चा की गई। साथ ही बहुत सारे मुद्दे पर चर्चा की गई, लेकिन हम जो मेन मुद्दा है हमारी आंगनवाड़ी बहनों का, वो आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए। आज देश के आंगनवाड़ी वर्कर मोदी सरकार से सवाल कर रहे हैं कि हम 4,500 रुपये महाना में कैसे जिंदगी गुजारेंगे, और साथ ही साथ हमको कहा जाता है कि हम फ्रंट लाइन वर्कर बनकर रहें। देश की माएं वो आपसे सवाल कर रही है मोदी सरकार से कि उज्ज्वला योजना के सिलेंडर जो 2015 में कीमतें थी वो डबल हो गई, आज वो कीमतों को सिलेंडर को रिफिल नहीं करा सक रही है। सर, वो आज गरीब घरों की महिलाएं देश के प्रधानमंत्री से सवाल कर रही हैं कि जो कॉस्ट ऑफ बेसिक ग्रोसरीज था वो 68% इजाफा क्यों हो गया, मोदी सरकार को उसकी खबर है या नहीं। आज तो आपने देखा कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के मानदेय के विषय को लेकर चर्चा की गई। वहां पर आवाज़ उठाई गई कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं का जो मानदेय है उसमें वृद्धि क्यों नहीं हो रही है। आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को फ्रंटलाइन वर्कर माना जाता है, लेकिन उसके बावजूद उनको इतना कम मानदेय क्यों दिया जा रहा है, उनको मानदेय की जगह में वेतन क्यों नहीं दिया जा रहा है। इन सब चीज़ों पर आंगनवाड़ी कार्यकर्ताएँ हमेशा प्रदर्शन करती रहती, हमेशा आवाज़ उठाती हैं, लेकिन सरकार के द्वारा आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की जो बातें हैं इनको हमेशा टाल दिया जाता है। आपने कभी ना कभी रैली की होगी, कमेंट करके ज़रूर बताएं। क्या आपकी उन रैलियों का कुछ फ़ायदा निकल के आता है? कमेंट जरूर करें और वीडियो को लाइक कर दें। आगे बढ़ते हैं महत्वपूर्ण खबरों की ओर। राजस्थान में भी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताएं अपनी मांगों के लिए धरना प्रदर्शन कर रही हैं। कलेक्ट्रेट ऑफिस में पहुंचकर आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के द्वारा प्रदर्शन किया गया। आइए आपको दिखाते हैं कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के द्वारा कौन कौन से वहां पर नारे लगाए गए और किस तरह से वहां पर अपनी मांगों के लिए प्रदर्शन किया गया। हमारी मांगें पूरी करो, हमारी मांगें पूरी करो, नारी राष्ट्रवादी है, फूल नहीं चिंगारी है, हम भारत की नारी है, फूल नहीं चिंगारी है, हम भारत की नारी है, जिंदाबाद। नारी मांगें पूरी करो, हमारी मांगें पूरी करो। बिहार सरकार के द्वारा एक आदेश जारी किया गया है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, बिहार सरकार समेकित बाल विकास सेवाएं ICDS निदेशालय बिहार सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी हैं, जो DPO हैं और जो CDPO हैं, उनको आदेश जारी किया गया है। विषय है कि दिनांक 13 अगस्त 2022 से दिनांक 15 अगस्त 2022 तक हर घर मिशन के तहत तिरंगा फहराने के संबंध में, यानी कि हर घर मिशन के तहत जो तिरंगा फहराया जाना है 13 अगस्त से लेकर 15 अगस्त तक अपने स्वतंत्रता दिवस में, तो उसी के संबंध में आदेश जारी किया गया है। इसमें यहाँ पे प्रसंग है कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार का पत्रांक दिया गया है और दिनांक यहाँ पे दी गई है। नीचे आप देखेंगे तो महाशय निर्देशानुसार उपयुक्त प्रासंगिक विषय के संबंध में कहना है कि दिनांक 13 अगस्त से दिनांक 15 अगस्त 2022 तक हर घर मिशन के तहत तिरंगा फहराने का निर्देश प्राप्त हुआ है। अतएव सभी महिला पर्यवेक्षिकाएं एवं आंगनवाड़ी सेविकाओं को निर्देशित किया जाता है कि उक्त अवधि में हर घर मिशन के तहत तिरंगा फहराने हेतु सभी ग्रामीणों को प्रेरित करना और सुनिश्चित किया जाए। तो इस तरह से जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं, जो गांव के लोग हैं, उनको प्रेरित करेंगे और उनको समझाएंगे कि 13 अगस्त से लेकर 15 अगस्त तक आपको तिरंगा फहराना है, और इसके संबंध में आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को भी इस मिशन में लगाया गया है। तो ये बिहार से आदेश जारी हुआ है। एक आंगनवाड़ी बहन ने पोषण ट्रैकर ऐप्स को लेकर एक समस्या हमें भेजी है। शायद आपको भी ये समस्या होती होगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे लाभार्थी सूची, यहाँ पे जो लाभार्थी का नाम दिया गया है और नीचे दिखा रहा है कि बेनिफिशियरी आधार ऑलरेडी एग्जिस्ट, यानी कि यहाँ पर आप इसको बड़ा कर देते हैं थोड़ा सा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि बेनिफिशियरी आधार ऑलरेडी एग्जिस्ट, तो इस तरह से जो लग रहा है कि जो इन्होंने उसी आधार कार्ड से जो लड़के हैं उनको दोबारा फिट कर दिया है। यानी कि जैसे कि आप सभी को पता है कि छोटे बच्चे हैं, उनका आधार कार्ड नहीं बना रहता है, तो इसकी जगह में आप माता का या पिता का आधार कार्ड दे सकते हैं। तो इन्होंने एक बार माता का आधार कार्ड दे दिया होगा और जो दूसरा बच्चा होगा उसके लिए फिर से इन्होंने माता का आधार कार्ड लगाया होगा, तो जिस वजह से यहाँ पर जो बेनिफिशियरी है आधार है वो मैच कर गया और यहाँ पर उसको डिलीट में ऑप्शन में चला गया वो। तो यहाँ पर अगर आपको भी समस्या हो रही है तो आपको एक काम करना है कि
आपको एक बार माता का आधार देना है और एक बार पिता का आधार देना है। अगर 2 से ज़्यादा हैं तो वहाँ पर तब भी समस्या उत्पन्न हो जाएगी। तो इसके लिए आप उनके घर के अगर कोई हैं तो उनका आधार दे सकते हैं अभिभावक का। तो इस तरह से अगर आपको ये समस्या आ रही है तो आप इस तरह से इस समस्या का निदान कर सकते हैं। पोषण ट्रैकर ऐप को लेकर एक महत्वपूर्ण जानकारी है कि पोषण ट्रैकर ऐप पर आज की रिपोर्ट में पाया गया कि संभाग अंतर्गत कुल 12,547 आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं ने पोषण ट्रैकर ऐप पर लॉगिन कर आधार वेरिफिकेशन का कार्य कर रही हैं, किंतु इन सभी ने आंगनवाड़ी खोलने की एंट्री नहीं की। कृपया सभी परियोजना अधिकारी सुपरवाइजर को निर्देशित करें कि वह आंगनवाड़ी खोलने की एंट्री पोषण ट्रैकर ऐप पर सभी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं से करवाना सुनिश्चित करें, जिससे आंगनवाड़ी खोलने की सही जानकारी पोषण ट्रैकर ऐप पर दिखने लगे। तो इस तरह से आप सभी को यहाँ पर पता है कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ताएं जैसे ही पोषण ट्रैकर ऐप इस समय खोल रही हैं तो अपडेट के कारण सबसे पहले वो मांगता है कि आपने केंद्र खोला या नहीं। तो बहुत सारी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताएं क्या कर रही हैं, उसको स्किप कर दे रही हैं और सीधे वहाँ पर जो आधार वेरिफिकेशन है, जो लाभार्थियों को फिट करना है, उसमें वो काम करने लग जाती हैं। तो यहाँ पर कहा गया है साफ साफ कि जो भी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं सबसे पहले पोषण ट्रैकर ऐप को खोलें तो वहाँ पर ये जरूर बताएं कि आपने आज आंगनवाड़ी केंद्र खोला है या नहीं खोला, जिससे उनको पता चल सके कि आंगनवाड़ी केंद्र खुल रहे हैं या नहीं खुल रहे हैं। उसके बाद जो डाटा फीडिंग का काम है वो तो आप कर ही सकते हैं। बहुत सारी आंगनवाड़ी बहनें हैं जिनको ये समस्या आ रही है कि उनसे जो डाटा फीडिंग का काम है, जो आधार वेरिफिकेशन वगैरह जो करना है, वो काम उनसे नहीं बन पा रहा है। तो सबसे पहले विभाग को चाहिए कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की सही प्रकार से ट्रेनिंग की जाए, और इसके बावजूद जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ताएं ट्रेनिंग के उपरांत भी नहीं सीख पा रही हैं तो विभाग के द्वारा क्या किया जा रहा है, उनका मानदेय रोक लिया जा रहा है, जो बहुत ही गलत है। क्योंकि आंगनवाड़ी जो बहनें हैं जो बहुत ही पुरानी हो गई हैं, उनको आज की जो टेक्नोलॉजी है वो ज़्यादा उनको समझ में नहीं आ रही हैं। तो उसके लिए कोई एक अलग उपाय किया जा सकता है, लेकिन उन सभी का जो मेहनताना है, उन सभी का जो मानदेय है वो रोकना एक तरह से गलत है। आपकी इस विषय में क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताइए। ट्विटर से हमें एक वीडियो प्राप्त हुआ है जो पश्चिम बंगाल का है, और यहाँ पर एक आंगनवाड़ी केंद्र में आंगनवाड़ी केंद्र की हालत क्या है हम आपको अभी दिखाएंगे वीडियो के माध्यम से। वहाँ पर जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं उनके द्वारा अपनी बातें भी रखी गई हैं, आप वो भी देखिएगा। सरकार के द्वारा आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को मॉडर्न करने के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन वो प्रयास कहाँ तक सार्थक हैं, कहाँ तक दिखाई देते हैं, वो ऐसे वीडियो से पता चल जाता है। आप देखेंगे कि जो छत है बिल्कुल टूटी हुई है, वहाँ पर जो बच्चे हैं उनको बैठाने में भी बहुत ज़्यादा खतरा है, और इस तरह से वहाँ पर आंगनवाड़ी केंद्र संचालित हो रहे हैं। ऐसा केवल एक ही जगह, एक ही राज्य में नहीं है, ऐसा बहुत सारी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताएँ हैं जो इसी तरह के केंद्रों में कार्य करने के लिए और केंद्र चलाने के लिए विवश हैं, लेकिन सरकार के द्वारा उनके उत्थान के लिए, उनके विकास के लिए कोई भी प्रयास नहीं किया जा रहा है, और जो प्रयास किया जा रहा है वो केवल कागजों में होता है। अगर आप हमारी बात से सहमत हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। কিন্তু নতুন বিল্ডিং এর কন্ট্রাক্টর টাকা পায়নি বলে বিল্ডিংটা দিতে রাজি হচ্ছে না। ছাদ ছেড়ে পড়ছে, রান্নার জায়গায় তালপাতা দেওয়া আছে। এবার রান্না যদি নোংরা পড়ে তখন তো আমারই দোষ। বেশি জল হলে আর রান্না করাই যায় না। অসুবিধা মানে সেন্টারটাই তো বৃষ্টিতে গোটা পিড়েটা করে ভিজে যায়। কতদিন কি 2 বছর 3 বছর হয়ে গেল, বেশি হবে। বৃষ্টিতে এই বাচ্চাদেরকে কি করে রাখবো, নিজেরাই বা কি করে কাজ করবো বলুন। हमन हाँ आवेदन वगैरह बढ़ देते हैं कि कभी भी बिल्डिंग टूट सकते देखिए, लेकिन शासन तरफ से आदेश है इसकी ओर मतलब डिसमेंटल कराना है तो हमन कर दें। अब बने के कोई आसार नजर नहीं आते, और हमारे गांव के बच्चा मन हाँ मतलब ऊपर बैठे जगह नहीं है, और एक जो अतिरिक्त रूम है वही में मन हाँ बैठा थे। इतना पानी वानी गिरत ऊपर बैठे कोई व्यवस्था नहीं है। हमारे गाँव में भी कोई सामुदायिक भवन अगर भी रहती हमन व्यवस्था करते हैं, लेकिन कोई व्यवस्था नहीं है।